Hello dear students, welcome to the class today. So children, you know, we are carrying on with the second chapter in history, new kings and kingdoms. So many kings we have talked about. Since the last class, we are talking about the kings of the great kings. Children, believe me, Cholas were the rulers who had been ruling in Tamil Nadu with lot of, they were very powerful rulers. Believe me children, when I am saying they were powerful, that means they have ruled in a manner that all the neighboring rulers and the people who were there in Tamil Nadu have accepted their power. So we are talking about the great kings of the south, the Cholas. Yesterday we talked about bronze sculptures. Such sculptures have been made in during the time of Cholas, and such temples have been constructed that it is a mark in history. Nobody can challenge that, and the people all over the world recognize these great sculptures as very unique, and people say ki is tarah ke sculptures kabhi dekhne ko nahi mile. People have never seen. Now many people were there who used to give lot of grants to these temples. Bahut sare paise daan karte the, and lot of land also. Temple ke aas paas ka jitna bhi land hai, the people who were owning these lands, they transferred these lands in the name of the deity. Bhagwan ke naam pe daan kar dete the. तो ये दान जो है इतने सारे जमीनों पे क्या हो रहा था. यस्टरडे वी हैव ऑलरेडी टॉक्ड अबाउट देयर वर सो मेनी पीपल हु हैव सेटल्ड नियर द टेंपल. पुजारी हैं, फूल वाले, माला वाले, स्कल्पचर, ब्रॉन्ज स्टैच्यूज बनाने वाले, टेंपल की साफ सफाई करने वाले, एवरीबडी एंड एनीबडी लिव्ड नियर इन एंड अराउंड द टेंपल. And many achievements were possible because of the development in agriculture. Yes, Chola kings were successful because of their achievements in agriculture. अब आप ये सोचोगे कि agriculture में क्या development किया. I'll tell you, they have involved science and technology in agriculture. When they have involved science, पहली बार ऐसा हुआ that from the traditional method, people started switching towards a new method of agriculture. एक नए तरीके से लोगों ने एग्रीकल्चर शुरू किया. कावेरी रिवर की जो ब्रांचेस है, हम लोगों ने देखा था, वी हैव सीन द ब्रांचेस ऑफ द कावेरी रिवर, छोटे छोटे चैनल्स, वेन द रिवर गोज एंड मिक्सेस विद द सी, बे ऑफ बंगाल में वेन इट इज फॉलिंग, तो इट वॉज डिवाइडेड इन टू सेवरल स्मॉल चैनल्स. उस नदी से काफी सारी छोटी छोटी नदियां निकल रही थी. दीज चैनल्स ओवरफ्लो फ्रीक्वेंटली. कावेरी रिवर हैड मेनी स्मॉल चैनल्स Before meeting sea. समुद्र में जब जाके ये नदी मिल रही है, समुद्र में जाके जब ये नदी गिर रही है, उसके पहले इसके बहुत सारे छोटे छोटे चैनल्स निकल गए. Many small channels came out of this big river.
एंड दीज चैनल, चैनल मीन्स इस बड़ी नदी में से छोटी छोटी नदियां निकल गई. दीज आर कॉल्ड एज द चैनल्स. दे डिपॉजिट द फर्टाइल सॉइल ऑन देयर बैंक्स. These small rivers deposit the fertile soil on the banks of banks मतलब किनारे पे. ये जो नदियां बह रही है ना इसके किनारे पे of these rivers. Got it. इन नदियों के पास में जितना भी सिल्ट एंड क्ले ये लेके आ रहे हैं दे कम एंड दे डिपॉजिटेड हियर. नाउ व्हाट हैपेंस कि फर्टाइल सॉइल है दिस रिवर डिपॉजिट फर्टाइल दिस सॉइल बिकॉज नदी अपने साथ जो मिट्टी लेके आती है द सॉइल दैट द रिवर इज ब्रिंगिंग अलोंग विद इट इज वेरी फर्टाइल. काफी उपजाऊ मिट्टी होती है. Are you understanding? So this fertile soil, when deposits on the banks, so it becomes a very good agricultural ground. काफी अच्छी खेती हो सकती है यहाँ पे. Are you understanding? So it is providing a fertile soil for the purpose of agriculture, and water from the channels provide necessary moisture for agriculture. Water from the soil provide necessary moisture for agriculture. This soil that is there, it is full of water. And पेड़ उगाने के लिए क्या चाहिए? पानी चाहिए. तो ये जो मिट्टी होती है ये बहुत ही अच्छी वाली मिट्टी होती है. This soil is a very good soil and very fertile soil which is used for the agricultural purpose. तो अब आप ये समझ लो that where the Chola emperors were there because अब आपको मैं map दिखा देती हूँ. This is the map. Kaveri river is flowing here. यहाँ पे it is Bay of Bengal. The small sea that is there. एंड यहां मिलने के पहले इसके बहुत सारी छोटी छोटी ब्रांचेस नदियां निकल रही हैं. ये जो छोटी छोटी नदियां हैं दिस इज गुड ग्राउंड फॉर एग्रीकल्चरल पर्पस. बहुत अच्छा सा खेती का काम यहाँ पे हो सकता है. नाउ व्हाट हैपेंस, एग्रीकल्चर तो बहुत पहले से था, ऐसा नहीं था, खेती तो बहुत पहले से हो रही थी तमिलनाडु में. लेकिन सिक्स एंड सेवन सेंचुरी, फिफ्थ एंड सिक्स सेंचुरी के आसपास से क्या हुआ कि दिस एरिया स्टार्टेड लार्ज स्केल कल्टिवेशन. पहले थोड़ी बहुत खेती होती थी, अभी क्या हुआ बहुत ज्यादा होने लग गई. सो फ्रॉम सिक्स फिफ्थ एंड सिक्स सेंचुरीज एग्रीकल्चर इज हैपनिंग ऑन अ वेरी लार्ज स्केल. तो एज अ रिजल्ट when this agriculture is happening from 5th 6th century matlab jo thodi bahut kheti hoti thi the agriculture that happened on a small scale now started happening on a large scale. Agriculture started happening on a large scale. ठीक है, अब क्या हुआ कि agriculture if it is happening, अगर खेती कर रहे हैं तो आसपास का जो forest area था ना, forest area was to be cleared in some regions. कुछ areas में इन्होंने क्या किया, forest एरिया वॉज क्लियर. भाई फॉरेस्ट एरिया साफ करेंगे तभी तो वहां पे एग्रीकल्चर के लिए और जमीन मिल पाएगी. वॉज क्लियर इन सम रीजन्स. गॉट इट.
एंड भाई फॉरेस्ट जहां पेड़ काटे हैं तो वहां पे जमीन उबड़ खाबड़ होगी ना, जमीन इज नॉट, द लैंड इज नॉट वेरी फ्लैट, गॉट इट? सो लैंड वॉज लेवल्ड इन दीज एरियाज, लैंड वॉज लेवल्ड इन दिस एरिया, इस एरिया की जमीन जो है वो पूरी साफ कर दी गई। डेल्टा रीजन में क्या हुआ, डेल्टा रीजन जहां पे की द रिवर इज मीटिंग द सी, दैट एरिया इज द डेल्टा एरिया। डेल्टा रीजन में व्हाट हैपेंड, एम्बैंकमेंट्स, एम्बैंकमेंट मींस किनारे जो थे, द एम्बैंकमेंट्स हैड टू बी बिल्ड, बहुत बार पानी जो है शहर के अंदर आ जाता था। सो इन द डेल्टा रीजन एम्बैंकमेंट्स वेयर बिल्ड टू प्रिवेंट फ्लडिंग एंड canals had to be constructed. आसपास के एरियाज में इन्होंने इस तरह के canals बना दिए, such canals were made, जहां पे की if the water is entering, अगर पानी आ भी रहा है तो शहरों के अंदर नहीं घुसे, पक्का बना दिया, घाट जैसे होते ही, you have seen the ghats, right? That is how the nearby areas in this region was also made. So flooding the canals was to be constructed to carry water in the fields. Many areas, two crops were grown in a year. Ek saal mein do tarike ke crops hote the. In many areas, two crops were grown in a season. दो तरीके के क्रॉप्स ग्रो हो रहे थे एक ही सीजन में, टू टाइप्स ऑफ क्रॉप्स वेयर बीइंग ग्रोन। अब क्या होता था, बहुत सारे केसेस में, मेनी केसेस, इट वॉज नेसेसरी टू वॉटर क्रॉप्स आर्टिफिशियली, हर जगह पानी नहीं पहुंच रहा था। So in many cases, the crops were to be it was necessary to water crops artificially. भाई जहां बारिश हो रही है, जहां तक पानी पहुंच रहा है, वहां पे तो there is no problem in the agriculture. But where water is not reaching, that area was facing a problem of water for agriculture. Got it? So a variety of methods, बहुत अब पानी तो पहुंचाना है ना, a variety of methods were used for irrigation. Got it? And some areas क्या हुआ, कुछ areas में, in some areas well were dug. बाकी के जगह पे क्या हुआ, ह्यूज टैंक्स वेर कंस्ट्रक्टेड टू कलेक्ट रेन वॉटर, इन अदर प्लेसेस ह्यूज टैंक्स वेर कंस्ट्रक्टेड। गॉट इट? बिकॉज वॉटर नीड्स टू बी स्टॉप टू फ्लड फ्रॉम इन द सिटी। गॉट इट चिल्ड्रन? Now students, what happened when these tanks were constructed, agriculture is happening on such a large scale, in such a proper manner, huge, kyunki pani to chahiye. If proper agriculture is to be carried on, lot of water is needed. So irrigation work requires lot of planning, organizing labor and resources. Variety of methods were used for irrigation. कहीं कहीं पे वेल्स वेयर डग, कुएं बनाए गए, यस,
wells were dug and irrigation work requires lot of planning. Please understand that irrigation work requires lot of planning. प्लानिंग के साथ काम नहीं करेंगे तो अच्छी खेती नहीं होगी. अच्छी खेती नहीं होगी तो फार्मर्स वॉन्ट बी हैप्पी. चोला एम्पायर, द एम्परर्स हु वेर देयर, दे वेर वेरी पर्टिकुलर दैट ईच एंड एवरी पर्सन इन द एम्पायर शुड बी हैप्पी एंड शुड बी सैटिस्फाइड. सो ऑर्गेनाइजिंग लेबर एंड रिसोर्सेज, मेंटेनिंग ऑल दीज वर्क एंड हाउ वाटर इज टू बी, यू नो, कावेरी वाटर के ऊपर हमेशा अक्सर लड़ाई होती रहती थी. द नियर बाई टेरिटरीज विच वेयर देयर, दे ऑलवेज यूज टू फाइट दैट दे नीडेड मोर वाटर. कावेरी वाटर डिस्प्यूट इज अ वेरी फेमस डिस्प्यूट. कावेरी पानी को लेके तमिलनाडु एंड आंध्रा पे अक्सर, कर्नाटका पे अक्सर लड़ाई चलती रहती है. येस, आई एम टॉकिंग ऑफ टूडेज टाइम, आई एम नॉट टॉकिंग ऑफ द चोला पीरियड. So what happened? Organizing labor and resources and isko sare ko kaam ko maintain bhi karna hai na. Maintaining all these work and deciding how water is to be shared and maintaining all this work and deciding how water is to be shared. ये सारा काम Chola Empire was, Chola emperors, the Chola rulers were managing all these activities in a very proper manner. Kabhi bhi koi bhi shikayat nahi aayi. And the farmers were happy, the businessmen were happy, and the administration was. That's why Chola Empire's name is so famous in history. History mein agar kisi ka naam aa raha hai, the people might have done great work. काफी अच्छा काम किया होगा, इसीलिए हिस्ट्री में एवरीबॉडीज एंड एनीबॉडीज नेम इज नॉट इंक्लूडेड इन हिस्ट्री, दैट इज देयर. ओके, नाउ व्हाट हैपेंड, मोस्ट ऑफ द रूलर्स हु वर देयर, चोला एम्पायर, आई मीन वी टॉक्ड अबाउट राजराज वन, रिमेम्बर राजराज वन, राजेंद्र वन, ऑल दीज वेयर द चोला एम्परर्स. द पीपल हु वेयर लिविंग इन द विलेजेस, दे टुक and active in I'm interest in these activities. The rulers, dekho, sabko saath mein milke kaam karna hai. If everybody is working together, then only the things can be successful. So the rulers and the people in villages actively participated in these activities. इन सारे कामों में ये खूब बढ़ चढ़ के हिस्सा ले रहे थे. I told you ना that things needs to be proper and in a very organized manner. ये सारा ऑर्गेनाइज्ड काम जो है ये अच्छे से करने की कोशिश कर रहे थे. एंड क्योंकि एक्टिव पार्टिसिपेशन ऑफ द विलेजर्स इज वेरी इंपॉर्टेंट. द एम्परर्स हैव प्लान्ड, द रूलर्स आर मेकिंग द प्लानिंग, ट्राइंग टू मेक द थिंग्स स्मूथ. लेकिन अगर आम आदमी का सहयोग नहीं रहेगा तो इतना बड़ा काम कैसे होगा? हाउ विल सच बिग वर्क हैपन स्मूथली? दैट वॉज वन ऑफ द मेजर थिंग्स दैट नीडेड टू बी लुक्ड आफ्टर. Now, administration of the empire, we need to understand. Abhi humne kya samjha? How agriculture and irrigation was happening. Before that, we understood beautiful buildings and statues were made. Are buildings or statues kaun bana raha tha?
यही कॉमन विलेजर्स, कॉमन मैन. द एम्परर्स वेर गिविंग एज मच मनी रिक्वायर्ड. लेकिन इतने ह्यूज टेम्पल्स बन रहे हैं, सो मेनी रॉक पीसेस आर रिक्वायर्ड, सो मच ऑफ लेबर वर्क इज देयर. कौन कर रहा था? ऑल दीज पीपल वेर इन्वॉल्व एंड कैरिंग ऑन द वर्क वेरी इफेक्टिवली. गॉट इट? अब आप देखो चोला एम्पायर कितने अच्छे से सारा काम कर रहे हैं. दैट द थिंग्स हैव बीन मैनेज्ड इन अ वेरी स्मूथ मैनर. काफी स्मूथली सारा काम जो है वो कर दिया गया है. अब जो चीज हमको समझनी है, दैट इज द एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ द एम्पायर. Got it? When we talk about a big empire, Chola emperors had their extent from Urayur to Thanjavur. हाँ, और उसके बीच में जितना भी एरिया था, they were ruling that. तो इसमें इतने बड़े एरिया में, in such a big area, how was the administration being carried on? Administration was very organized. The settlement of peasants was known as Ur. जहाँ पे जैसे आज हम डिस्ट्रिक्ट कहते हैं ना, इन द सेम वे सेटलमेंट्स ऑफ जहां किसान रहते थे, ऑफ पीजेंट्स वॉज कॉल्ड एज ऊर. ठीक है, जिस जगह पे द पीजेंट्स आर लिविंग, दैट प्लेस पर्टिकुलरली वॉज कॉल्ड एज ऊर. रिमेंबर, ये याद रखिएगा. एंड इट बिकेम वेरी प्रॉस्परस, काफी पैसा कमा लिया बहुत कम टाइम में. इरिगेशन, एग्रीकल्चर हैड स्प्रेड, सो द ऊर वेयर वेरी वेरी मनी पीपल, वेरी रिच द पीपल लिविंग इन द ऊर. यहाँ पे जो लोग पीजेंट्स रह रहे थे, बहुत कम टाइम में बहुत पैसा कमा लिया. सो प्रॉस्परस विद द स्प्रेड ऑफ इरिगेशन एग्रीकल्चर. ऑल दीज विलेजेस विच वेयर देयर, ऊर जितने भी थे, इन सारे ऊर को मिला के द ग्रुप ऑफ विलेजेस फॉर्म्ड लार्जर यूनिट्स. बड़ा यूनिट बनाते थे, कॉल्ड एज नाडू. द ग्रुप ऑफ सच विलेजेस वेर कॉल्ड एज नाडू. Nadu is a very old term. And Nadu ke basis pe hi today the name of the state is there. What is the name of the state? Tamil Nadu. Yes, that is there. Okay. So, village council was there and the Nadu, they were performing many administrative functions. Kafi sara kaam karte the village mein. अगर किसी के साथ अन्याय हो गया है तो देयर वेयर द पंच, देयर वेयर द सरपंच, देयर वेयर सो मेनी. अभी तो कहले पंचायत सिस्टम इज प्रिवेलेंट टूडे, बट इन द ओल्डन टाइम्स व्हेन द पंचायत सिस्टम वॉज नॉट वेरी एक्टिव, एट दैट टाइम दीज पीपल यूज टू वर्क वेरी यूज टू वर्क इन अ वेरी ऑर्गेनाइज मैनर. So, administrative functions including dispensing justice and collecting taxes. Lot of administrative functions were carried on in this Nadu. इस नाडू में बहुत सारे एडमिनिस्ट्रेटिव फंक्शंस कैरी ऑन होते थे. सेवरल एडमिनिस्ट्रेटिव फंक्शंस वेर देयर इंक्लूडिंग डिस्पेंसिंग जस्टिस एंड कलेक्टिंग टैक्सेस. क्या क्या काम करते थे? डिस्पेंसिंग जस्टिस मींस कानून का काम भी होता था. कहीं पे चोरी हो गई, मारपीट हो गई, तो दैट वॉज ऑल्सो लुक्ड आफ्टर बाय द विलेज एडमिनिस्ट्रेशन. सो डिस्पेंसिंग जस्टिस. And the biggest work in administration is collecting the taxes. लोग काम कर रहे हैं लेकिन क्या वो पैसे दे रहे हैं? Are they giving money to the state? And collecting
taxes. टैक्सेस कलेक्ट करना एक बहुत बड़ा काम है और इस काम को बहुत ही स्मूथली ये लोग करते थे. दैट वॉज अ बिग थिंग. रिच पीजेंट्स वेर देयर. बहुत अमीर पीजेंट्स भी थे. दे वेर कॉल्ड एज द वेल्लल. बहुत दे हैड लॉट ऑफ कंट्रोल ओवर द अफेयर्स ऑफ नाडू. नाडू में जितना भी काम हो रहा है वो इनके दे वेर लुकिंग आफ्टर ऑल दीज एडमिनिस्ट्रेटिव फंक्शंस. रिच पीजेंट्स जो बहुत अमीर किसान होते थे. रिच पीजेंट्स इनका कास्ट क्या था. ऑफ द वेल्लल कास्ट. एक्सरसाइज कंट्रोल ओवर एडमिनिस्ट्रेशन. जितना भी एडमिनिस्ट्रेटिव वर्क इज देयर दे यूज टू लुक आफ्टर दैट. ठीक है. एंड चोला गवर्नमेंट वॉज देयर. चोला गवर्नमेंट हैज गिवन लॉट ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटीज टू द वेल्लल कास्ट. वेल्लल को इन्होंने रिस्पॉन्सिबिलिटी हैंड ओवर कर दिया था दैट दे हैव टू लुक आफ्टर द कंप्लीट एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम इन अ प्रॉपर मैनर. So, चोला किंग्स हैड रिच. बहुत जो बड़े बड़े राजा थे ना द चोला किंग्स. रिच लैंड ओनर्स वेर देयर. जमींदार जो होते थे हु वेर ओनिंग लॉट ऑफ लैंड उनको बड़े बड़े टाइटल्स दिए थे. दे वेर गिवन बिग टाइटल्स लाइक मुवेंडवेलन. चोला किंग्स have given big title to land owners like ye I told you na Movendavellan. ye naam to beta south ke naam hai. Tamil Nadu ke naam hai. The terminologies are very prevalent in Tamil Nadu, so you have to remember it in this manner only. ठीक है. Movendavellan means a vellan or a peasant serving three kings. ऐसे लैंड ओनर जो कि एक साथ तीन तीन राजाओं की सेवा कर रहे हैं. The land owners who were serving three kings at a time. एक बार में तीन तीन राजाओं की जो सेवा कर रहे हैं दे वेर कॉल्ड एज मुवेंडवेल्लन. ओके. एंड देन देयर वॉज अरैयार. दीज आर द डिफरेंट नेम्स गिवन टू द रेस्पॉन्सिबल पीपल ऑफ द एम्पायर. इतना बड़ा एम्पायर है. सच बिग एडमिनिस्ट्रेशन इज देयर. तो एडमिनिस्ट्रेशन नीड्स टू बी डिसेंट्रलाइज. डिसेंट्रलाइज मीन्स राजा कितना काम देखेंगे. How much work will the king do? So different people were made responsible for different work. अलग अलग कामों के लिए अलग अलग लोगों को responsibility दे दी गई थी. Okay? This is how the administration of the empire was being carried on. And Movendavellan were there. Then there were Araiyars or चीफ. ठीक है. एज मार्कर्स ऑफ रेस्पेक्ट. इनको बड़े बड़े टाइटल्स मिलते थे जैसे है ना प्राइम मिनिस्टर इज देयर. होम मिनिस्टर इज देयर. दीज आर द बिग टाइटल्स गिवन टू द पीपल हु आर सर्विंग अस. जो हमारी सेवा कर रहे हैं. प्लीज ट्राई टू अंडरस्टैंड. And entrusted them with important offices at the state and at the center. And were given responsibility of the state. मतलब एक जिस जगह पे वो चीफ हैं, the Araiyars,
एट द सेंटर, कि आप इस नाडू के रिस्पॉन्सिबल है, यू आर द पर्सन हु विल बी लुकिंग आफ्टर दिस नाडू एंड परफॉर्मिंग द फंक्शंस इन अ वेरी प्रॉपर मैनर. तो नाडू एक्टिविटीज नीड्स टू बी कैरिड ऑन इन अ वेरी स्मूथ मैनर. ठीक है, आराम आराम तरीके से नाडू का काम करना है, और ये नाडू का काम किस तरह से करना है ये यहाँ पे बहुत अच्छे से बताया गया था. आई यू अंडरस्टैंडिंग? सो दीज थिंग्स वेयर टू बी टेकन केयर ऑफ, एंड दिस इज हाउ द एडमिनिस्ट्रेशन वॉज बींग कैरिड ऑन इन चोला एम्पायर. ओके, इसके बाद क्या हुआ कि yes, it's a story. We'll be carrying on in the next class. Till then, children, thank you so much and all the best to you.